तो राणा भाई जैसा आप लोगों को पता है कि भाई मुझे खांसी है, तो भाई मैंने अपनी मम्मी से कहा कि मुझे कुछ इसका इंतज़ाम बताओ, तो मम्मी ने मुझे काढ़ा बना करके दे दिया, जो कि बहुत काला-काला पूरा अजीब टाइप दिख रहा था। जैसे ही मैंने भाई इसको पिया, भाई उसके बाद फिर मैंने मम्मी को जल्दी से कहा कि भाई मुझे कुछ मीठा बना करके दे दो, तो मम्मी ने मुझे ठेकुआ बना करके दे दिया। आपके यहाँ पे भाई इसको क्या कहा था, आप लोग कमेंट सेक्शन में बताना। इसको जल्दी से मैंने खाया तो मुझे अच्छा लगा। उसके बाद फिर मैं आ गया था मेडिकल शॉप पे कुछ दवाई लेने के लिए, क्योंकि मैं घर में किसी की तबीयत ख़राब थी। जल्दी से फिर दवाई लेकर के मैं पहुँच गया भाई सब्जी मंडी। यहाँ से मैंने लिया आलू, और आलू लेकर मैं जिम में के लिए निकल गया। जिम से भाई वापस घर पहुँचा तो पता चला कि कुछ सामान बचा हुआ ही रह गया, तो वापस से मुझे मेडिकल आना पड़ा। उसके जल्दी से मैं पहुँच गया भाई सीधा अपने घर।